नहीं आ रही है कि कोई बहन आग लगा सकती है कि केस बनाने के लिए, एक खेल खेलने के लिए। यार कुछ तो संभ्रम कर लो, तुम्हारे भी बहन बेटियां है, ऐसे मत करो, ये गलत है बिल्कुल। मैं उस फ्लोर पे होती तो मैं बहुत कुछ कर देती, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें सुनी थी, क्या था लाइट लल्लाओ आज काम ख़त्म कर रहे हैं। मैंने तो ड्रिप ने कहा था मुझे आवाज़ें आ रही थी ऐसे, मैं नीचे वाले फ्लोर पे थी, मेरे हाथ में यहाँ पे ड्रिप लगी हुई थी। अब आप सोच सकते हो ड्रिप का ढक्कन खोलने में और बंद करने में कितना समय लगता है। बस उसी समय के दौरान मेरी बहन मेरी आंखों के सामने, मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि मैं दरअसल मेरी आंखें बंद नहीं हो रही हैं, 4 दिन हो गए। मेरी बहन मुझे दुनिया से छोड़ के चलेगी और लोगों को शर्म नहीं आ रही, कल उनकी बहनें जलेंगी, कल दूसरी निक्की जलेगी। आज तुम लोग उसकी सिर्फ एक क्लिक के ऊपर उसके लिए वो ये सारी चीज़ें बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो। बहन जब तुम्हारी बहन और बीवियों के साथ होगा ना, तब तुम लोगों को पता चलेगा। मत करो तुम ये सब।